हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। मैं लेकर आया हूँ आपके लिए एक ट्यूब जिसका हो गया है चार्जिंग सॉकेट खराब। तो उसको हम आज रिपेयर करना सीखेंगे। तो मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, इसका चार्जिंग सॉकेट अंदर से खराब हो गया है, टूट गया है। तो आज हम रिप्लेस करना सीखेंगे इसको। इसके लिए मेरे पास एक देसी जुगाड़ है। मार्केट में कुछ इस टाइप का सॉकेट मिलता है अलग से। तो इसको हम यहाँ पे माउंट करना सीखेंगे। इसके लिए हमें कहीं भी एक जगह जहाँ अपने को सूटेबल लगे, जहाँ अपने को पास में नज़दीक में जहाँ भी इस साइज का एक होल करेंगे और उसमें इसकी वायरिंग करके इसको माउंट करेंगे। ये दोस्तों सी टाइप केबल है सॉकेट। तो इसको हम लगाना सीखेंगे। तो मैं सिखाता हूँ आपको ये कैसे हम इसमें लगा सकते हैं और अपना सेटअप तैयार कर सकते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ। ये देखिए दोस्तों, इसको खोल दिया है मैंने और कुछ ऐसा है इसके अंदर सेटअप। ये चार्जिंग सॉकेट है। तो उखड़ गया है ये देखिए दोस्तों, खराब हो गया ये। अब हम इसकी जगह ये माउंट करेंगे। तो पहले हम देखते हैं इसके पास में नज़दीक में कहाँ अपने पास जगह मिल सकती है। ये इसका बैक कवर है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये ऑन ऑफ स्विच आएगा, ये वाला इसके पास में ये वाला चार्जिंग सॉकेट है। और अपने पास और भी देखते हैं कहीं जगह हो। यहाँ पे इस जगह पे हम यहाँ पे इस जगह पे हम होल करेंगे और यहाँ से पीछे से इसकी वायरिंग करेंगे। तो पहले हम इसमें एक होल कर लेते हैं। मेरे पास ये आयरन है, आयरन से मैं इसमें होल करूंगा। इसमें होल थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा ताकि ये इजी पे में आ जाए सॉकेट। ये देखिए दोस्तों, कुछ इसी तरीके से हमें ये सॉकेट डालना है और ऊपर से हमें ये फेविक्विक डाल देनी है ताकि ये बाहर खींचे नहीं। ठीक है दोस्तों, ये देखिए। अब इसमें हमारे दो वायर हैं, अब इन्हें छील लेंगे। ये देखिए दोस्तों, मैंने वायर को छील लिया है और चार्जिंग प्लग भी लगा दिया है। अब हम इसमें वोल्टेज चेक करेंगे। मीटर को मैंने 200 की रेंज में सेट किया है और एक बार मैं वोल्टेज चेक करवा के बताता हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, प्लस पे प्लस और माइनस पे माइनस, और ये मेरे 5 वोल्ट आ गए हैं। ये देखिए दोस्तों, 5 वोल्ट आ गए हैं।
अब हमें प्रिंट पे भी ऐसे ही वोल्टेज लगाने हैं। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा चार्जिंग सॉकेट है और ये वाला हमारा प्लस पॉइंट है और ये माइनस पॉइंट है। तो हमें चार्जिंग का प्लस पॉइंट यहाँ देंगे जो ये सीधा इस आईसी पे जाएगा, चार्जिंग आईसी पे, और ये माइनस वाला है जो इस रेजिस्टेंस के थ्रू सर्किट में जाएगा। ये देखिए दोस्तों, मैंने कुछ ऐसे वायरिंग की है। ये वाला मैंने प्लस वाला वायर इस कैपेसिटर पे और माइनस यहीं पे लगाया है। वैसे हम, ये हमारा प्लस वायर हो गया और ये माइनस वायर हो गया। वैसे सॉकेट पे हमें प्लस माइनस का ध्यान रखते हुए वायरिंग करनी है। ये देखिए दोस्तों, ये प्लस वाला वायर मैंने प्लस पे, माइनस का माइनस पे लगाया है। देखिए ये वाला जो प्लस है, ये ब्लू वाला वायर ये प्लस पे और ये माइनस वाला वायर माइनस पे। इस चीज का हमें विशेष ध्यान रखना है, प्लस माइनस उल्टे नहीं हो, नहीं तो हमारा सर्किट फेल हो जाएगा, आईसी जल जाएगी, ये वाली चार्जिंग आईसी ये जल जाएगी। ये देखिए दोस्तों, मैंने चार्जिंग पिन लगा दी है। अब हम स्विच ऑन करेंगे इसका। ये देखिए, ये चार्जिंग लाइट आ गई है। अभी मैं बंद करूंगा, ये बंद, ये चार्जिंग लाइट आ गई, इसका मतलब हमारा सर्किट काम कर गया। अब हम इसे यहाँ से टैपिंग कर देंगे। वायर को खुला नहीं रखना है, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना आपको। अगर वायर खुले रहेंगे तो हमारा सर्किट शॉर्ट हो सकता है, चार्जिंग खराब हो सकती है। ये देखिए दोस्तों, टैप लगा दिया है मैंने। अब हम इसे पैक करेंगे। ये देखिए दोस्तों, अब हम इसे पैक कर देंगे। स्क्रू लगाने से पहले एक बार हम इसे फिर से फाइनल टेस्ट करेंगे। ये देखिए दोस्तों, चार्जिंग लगा दिया है, स्विच ऑन करेंगे। ये देखिए हमारी चार्जिंग लाइट आ गई। ये स्विच ऑफ, ये स्विच ऑन। तो हमारा चार्जिंग सॉकेट जुगाड़ बहुत बढ़िया तरीके से हमने सेट कर दिया है इसको। अब हम इसे एक बार स्क्रू लगा देंगे। ये देखिए दोस्तों, अब हम इसे ऑपरेट करेंगे। कैसा लगा दोस्तों? अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसी जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल पे बने रहिए, जिसका नाम है टेक्निकल चैनल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।